मूसलाधार बारिश के बावजूद राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी अजीत पवार की जनसेवा महारैली में हजारों कार्यकर्ताओं का उत्साह देखने को मिला। स्वर्गीय अजीत दादा पवार जयंती महोत्सव के तहत आयोजित यह रैली सीताबर्डी के वैरायटी चौक से शुरू होकर संविधान चौक पहुंची। रैली में अजीत दादा पवार के विकास कार्यों, किसान कल्याण, महिला सशक्तिकरण और जन कल्याणकारी योजनाओं को दर्शाने वाले थीम आधारित वाहन आकर्षण का केंद्र रहे। बारिश के बीच कार्यकर्ताओं ने अनुशासित तरीके से रैली में भाग लिया और जनसेवा व विकास का संदेश दिया। संविधान चौक पहुंचकर डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि अर्पित की गई। कार्यक्रम में पार्टी पदाधिकारी, कार्यकर्ता और बड़ी संख्या में नागरिक मौजूद रहे। नेताओं ने कहा कि जनसेवा सप्ताह के माध्यम से अजीत दादा पवार के जन कल्याणकारी विचारों को आगे बढ़ाया जा रहा है।